आज मैं जिंजर और तुलसी की कैंडी बनाने वाली हूँ जो बच्चों के लिए और बड़ों के लिए दोनों के लिए फ़ायदेमंद है। इसको बनाने के लिए मैंने जिंजर और तुलसी जी के पत्ते लिए हैं। उन दोनों को पीस लें या फिर जैसे भी उसका जूस निकालना है। अगर सिर्फ बड़ों के लिए बनाना हो तो पेस्ट बनाकर ऐसे ही डाल दें। और इसको गुड़ के साथ मैंने बनाया है, आप हनी के साथ बना सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से इसमें मेल्ट करके इसमें थोड़े से काली मिर्च पाउडर, हल्दी घर वाली ही डालना और काला नमक डाल के इसको मिक्स कर लिया। इसको तब तक पकाना है जब तक कि पानी में डालने पे ऐसे एक गोली जैसा ना बनने लगे। अगर मेल्ट हो रहा है पानी में तो तब अब फिर और पकाना है थोड़ी देर। उसके बाद एक प्लेट पे घी लगाकर उसमें ये अपने छोटे छोटे चॉकलेट शेप में दे देना है। ये मैं भूल गई थी, डंडी पहले ही उस पर रख के फिर उसके ऊपर से इसको गिराना था, बट कोई बात नहीं, ये बाद में भी बन जाता है। आप जिसको बच्चों के लिए बनाने हो तो लॉलीपॉप के स्टाइल से बना दें या तो ऐसे गोली छोटे छोटे बना दें। तो अगली बार जब गला ख़राब हो तो मेडिसिन नहीं, ना अपने को ना बच्चों को। पहले जिंजर कैंडी, फिर अगर ज़्यादा हो तो मेडिसिन।